Namaskar, good evening. A very hearty welcome to Kala Vishwa, a special campaign under Horizon Series, a commendable feature of ICCR. In this series, this evening, we bring you an artist who has professional experience for more than 22 years in Pattachitra painting, palm leaf and tosser painting. He hails from the world famous village of artisans, Raghurajpur. Let us welcome the great artist in the field, Sri Bijay Kumar Bariki. He has bagged a gold medal from Prafullo Dahanukar Art Foundation in the year 2017. He is a sought after artist to train this art. He has imparted training in Crafts Museum Delhi, Spik Macke, Indira Gandhi National Center for Arts, New Delhi, Baroda Uttarayani Art Foundation, Chennai IIT, Bijapur Art College, BLD, Pune, Sayadri School, to name a few. His works have been exhibited in Delhi Art, Crafts Museum, NIFT, Karnataka, IGNCA and Surajkund Craft Mela, and many more. Let us welcome Sri Bijay Bariki to showcase his expertise by storytelling through his Pattachitras depicting Krishna Leela and Ramayana. Not only Odisha literature, but the Indian literature speaks amply about Krishna and Rama, the Godheads. May it be dance or music or theatre or fine arts, the characters of Mahabharata and Ramayana come alive to speak about the society of the respective times with the messages to the mankind. Sri Bariki first presents the Krishna Leela through Pattachitra, which elaborates on Ananta Shayana, the eternal sleep of Lord Vishnu. Devaki and Vasudeva got married. Conversation of Narada and Kansa. Devaki and Vasudeva are put in dungeon by Kansa. Narayana gives darshan to Devaki and Vasudeva in prison. Then takes the great event, the birth of Lord Krishna, followed by exchange of the child. Leela started by killing many demons. Then the name-giving celebration of Krishna and Balaram, the rasa with gopis, Krishna with friends, showing the whole universe in his mouth to Mother Yashoda, that is Viswarupa Darshan, Radha and Krishna's divine love play, and the swing, killing of Kansa, followed by Dashavatar, and the dance or the Rasa Leela. You have to watch many more events in between. Krishna Leela, followed by Ramakatha from Ramayana, from Treta Yuga. It all starts from the eternal sleep of Lord Vishnu, Dasaratha's meeting with his ministers, coming of the great sage Rishyashringa. He is welcome in Ayodhya. The sage performs yagya, which is followed by birth of Sri Ram. Then the observation of the name-giving ceremony of the newborns by Rishi Vishwamitra. Killing of demons. Ahalya comes out of the curse. Breaking of Shivadhanu, preparation of Ramabhishega,
then 14 years of exile of Rama, abduction of Sita by Ravana, and many more activities, burning of Lanka by the fire set on the tail of Hanuman, Lakshmana Shaktiveda, battle between Rama and Ravana, then how Ravana gets moksha. Vibhishana becomes the king of Lanka, and the story ends with Dashavatar. I'm sure you will all be transported to another world and to the time of Lord Krishna and Rama through Bariki's artworks. Welcome to this great event of Kala Vishwa by ICCR. Namaste. मैं विजय कुमार बारिक हूँ. मेरा पिताजी का नाम ब्रज किशोर बारिक हूँ और मैं रघुराजपुर से हूँ. और ये जो हमारा गांव है, हेरिटेज विलेज है. मैं पटचित्र पेंटिंग बनाता हूँ और ये पटचित्र का ऊपर मेरे को गोल्ड मेडल मिला है. मैं मेरा पिताजी से सीखा हूँ. हमारा पूरा फैमिली यही काम करते हैं. और ये जो पेंटिंग है, ये जगन्नाथ परम्परा से शुरुआत है. हमारा ये जो पेंटिंग शुरू हुआ है, इसका मटेरियल किस टाइप का बनता है, ये तीनों कॉटन क्लॉथ लाते हैं, पुराना कॉटन साड़ी, उसका साथ तमरिंड सीड्स को कूट के पाउडर करके पका के इसमें जो गम मिलता है, तीनों कॉटन साड़ी के जॉइंट किया जाता है. इसमें जो मटेरियल मिलता है, इसका नाम होता है पट्टो. इनमें जो कलर सब इस्तेमाल करके, पेंसिल से ड्रॉ करके जो कलर यूज करके जो पेंटिंग बनता है, इसका नाम होता है चित्र. इसका नाम होता है पट्टचित्र. हमारा ये जो पट्टचित्र का जो नेचुरल स्टोन कलर से होता है, ये पांच स्टोन कलर से होता है. ये जो व्हाइट कलर होता है, ये समुद्र का शंख होता है. और ये जो रेड कलर होता है ये हिंगुल होता है. येलो कलर जो होता है, ये हरिताल होता है. ब्लू कलर होता है नीलगिरी स्टोन. और जो ब्लैक कलर होता है, जो दीवा जला के उसके ऊपर ढक्कन रखी जो डस्ट मिलता है, जो ब्लैक डस्ट मिलता है, उसका साथ हम वुड एप्पल गम पेस्ट मिक्स करके जो कलर मिलता है उसको हम यूज करते हैं. यही कि वुड एप्पल गम पेस्ट क्यों यूज होता है, क्योंकि कलर मतलब निकलेगा नहीं, इसीलिए वुड एप्पल गम पेस्ट हर कलर में हम इस्तेमाल करते हैं. और ये कलर लॉन्ग लास्टिंग है, बहुत ट्रेडिशनल पेंटिंग है. माइथोलॉजिकल स्टोरी का ऊपर हमारा पेंटिंग ही बनता है, क्योंकि ये जगन्नाथ परम्परा से शुरुआत है. और ये कलर का से पाँच कलर से हम कलर का साथ कलर मिक्स करके काफ़ी सारे कलर हम बना सकते हैं. और ये जो पेंटिंग है, मेरे को 4.5 महीना लगा है. और इसमें पूरा हम कृष्णा का होल लाइफ स्टोरी बनाया. लाइफ स्टोरी उधर से शुरू हुआ है. और जो कृष्ण और लक्ष्मी अनंत शयन हो रहा है, इधर है विष्णु और लक्ष्मी खीराद्री में है. फिर इसका बाद देवकी वसुदेव का शादी हुआ है और कंस ने नारद का साथ भेंट हुआ है. और देवकी और वसुदेव को कंस ने ले के जा रहा है. इनको एक शून्य आवाज़ सुनाई दे रहा था. इन्होंने देवकी को घर ला के कुछ बता रही है, ऐसे ऐसे मेरे को शून्य आवाज़ सुनाई दिया है. फिर इधर से ला के इसमें जेल में बंदी कर दिया है. इधर विष्णु भगवान ने दर्शन दिया है. इधर कृष्ण जी 7 संतान जन्म होने का बाद कृष्ण भगवान ने 8th संतान इधर पैदा हुआ है. वसुदेव ने ले के जा रहे हैं. उसी टाइम उग्रसेन ने इनका साथ भेंट हुआ है. भेंट होने का बाद ये जब इनको रास्ता रोका था, कंस ने उसका पिताजी को भी नहीं छोड़ा था, इसको भी द्वारपाल किया था. फिर इसके जब ले के जा रही है जमुना, इन्होंने जब देखा भगवान जी, इसीलिए ये रास्ता छोड़ दिया. फिर इसका बाद जमुना पारी हो रही है. बच्चे को लेके गोपर से लेके मथुरा में छोड़ के आया. इधर फिर बिजुलीवती कन्या को लेके ला के वो जेल में रख दिया है. फिर इधर कंस ने क्या किया है, द्वारपाल को गुस्से से मार के गिरा दिया था. फिर इधर बिजुलीवती कन्या को ला के जब द्वारपाल ने बोल दिया कि इसे एक बच्चा पैदा हुआ है, इसको क्या करना है, तो स्वामी आइए. फिर वो आके इधर क्या किया ना, होल्ड करके इसे पत्थर में पिटाई किया. फिर उसका हाथ से वो निकल के
चला गया उस, फिर उसको पता चला कि वो एक बिजलवती कन्या था, वो देवी माता था। फिर कंसन ने पता कि जब चला है कृष्ण भगवान ने गोपपुर में मतलब है, फिर इसने क्या किया ना, पुतना को भेजा उनको मारने के लिए। फिर इनका कृष्ण भगवान को पॉइजन मिल के दिया है, इधर इनका माता जी बोल है, और कृष्ण भगवान ने बचने का टाइम केसी को मारा था, इधर शकटासुर को मारा था, और इधर कृष्ण और बलराम दोनों का नामकरण हो रहा है। इधर कृष्ण को, कृष्ण भगवान को झूले में झुला रही है, और कृष्ण जी का माता जी यहाँ पर मक्खन बना रही है। फिर कृष्ण जी ने जब दूसरे का घर में और ये सब कॉर्ड्स वगैरह चोरी किए थे, फिर उसने, इनका माता जी ने इनको बोले कि तुम इतना सब ऐसे ऐसे कर रही है, फिर मेरे को सब लोग बोलते हैं। फिर इधर से ला के ड्रम में बांध दिया था, वो ड्रम एक दो पेड़ का बीच में लटक गया। लटकने के बाद कृष्ण भगवान ने खींच दिया, ये दोनों को अभिशाप मिला था, जामड़ा और अर्जुन इन्हें ब्रह्मा जी से मिला था अभिशाप। फिर इन्होंने क्या है, ब्रह्मा जी ने बोला था कि जब कृष्ण भगवान ने आएंगे आपको प्राप्त मिलेगा, फिर इसलिए ये दोनों को जब कृष्ण भगवान ने वो पेड़ को खींच दिया, ये दोनों ने अभिशाप मुक्त हुआ था। कृष्ण भगवान ने गाय लेके जा रहे इधर, और ये ब्रह्मदेव ने गाय को छुपा लिया था। जब कृष्ण जी को पता चला, इन्होंने फिर शरण मांगा है कृष्ण जी को। ये कृष्ण बलराम का जुगल रास है। इधर कृष्ण और ये जंगल में भुजी बना रही है, और ये जो है कृष्ण भगवान और गोपी का साथ जंगल में मटका फोड़ रही है। कृष्ण भगवान ने गोपी का साथ खेल रही है, और ये किसी बलराम को ले के चली जाते है। फिर इधर जंगल में आग किसे मिटाया था कृष्ण और बलराम ने। इधर कृष्ण और अक्रूर उग्रेश अक्रूर का साथ बात हो रहा है। फिर कृष्ण बलराम को अक्रूर ने ले कर आया गोपपुर से। फिर इधर कृष्ण बलराम को ले कर आके लेके जा रहे हैं इधर। फिर इधर एक शिवधनु तोड़ा था, इधर आके कृष्ण बलराम गोपपुर में इनका माता जी को दर्शन के लिए जा रही हैं। इधर एक मतलब जो द्वारपाल के साथ मिल रही हैं, इधर धोबी का साथ मिला, धोबी को मारा था, इधरलिए धोबी धोबी का गर्दन कट गया था। फिर इसके बाद कुबड़िया हाथी से लड़ाई किया था, कृष्ण भगवान ने एक मल्ल को मारा था। इधर मल्ल लड़ाई हो रहा है, इधर बलराम, इधर मल्ल लड़ाई हो रहा है, इधर कृष्ण भगवान ने मल्ल लड़ाई किया, इधर कंस ने वध हुआ, उग्रसेन को राजा किया। और ये जो होता है ना, ये कृष्ण और राधा का पूरा महारास है। और इधर गिरि गोवर्धन है, इधर कृष्ण जी का जमुना रास है, इधर दस अवतार है, ये मत्स्य कश्य वराह नरसिम्हा बामन और ये कालेदन टपिक है उसी टाइप का। इधर है बामन परशुराम राम बलराम बुद्धा एंड कल्कि, ये पूरा मथुरा विजय है। ये जमुना रास है, यहाँ पर डोली खेल रही, ये पूरा महारास है। और यहाँ पर शकटासुर को मारा था, ये सौंडासुर को मारा था, यहाँ पर अर्घासुर है, ये केसी है। फिर इसके बाद कृष्ण भगवान का क्या है ना, पूरे का पूरा ये जो राउंड बना हुआ है मंडला डिजाइन, इसमें क्या है ना, हमारा जो जुगल रास है, एक पेयर आता है कृष्ण जी का, एक पेयर आता है राधा का, ये दोनों का पेयर क्रॉस होता है, और दोनों कृष्ण का है कि राधा का है, और दोनों पेयर में खड़ा है, इसीलिए इसको बोलते हैं जुगल रास। और ये पूरा महारास है, बीच में कंदर्प हस्ती है। कंदर्प हस्ती मिल्स ये गोपियों को लेके एक हाथी बना हुआ है, और इसके ऊपर कृष्ण और राधा बैठे हैं। ये इसको एलिफेंट फॉर हैप्पीनेस मतलब, और जो कृष्ण भगवान का जो 16,000 गोपी थे एक एट ए टाइम, ये इन्होंने किया ना, कृष्ण भगवान को बोलने लगे कि हम प्रभु आपको भक्ति से बहुत प्यार करते हैं। कृष्ण भगवान किसी को भी जल्दी मतलब बिलीव नहीं करते हैं। इनको परीक्षा लिया था गोसारी गोपी लोग को, अगर आप चार ऑप्शन बना देंगे तब हम लोग, मैं सोचेगा आप मेरे को कितना
भक्ति से प्यार करते हैं। ये चार ऑप्शन इनको दिया था, हाथी घोड़ा नौका रथ, ये हाथी बनाया। ये हाथी गोपी लोग उसी टाइम बोले थे कि प्रभु हम आपके लिए कुछ भी करने के लिए तैयार है, इसीलिए हाथी बनाया था। कृष्ण और राधा इसके ऊपर बैठे हैं। ये जो है भक्त और भगवान में जो अच्छी संपर्क है, इसीलिए ये कंधे पर हंसती है। और ये पेंटिंग घर पर बहुत अच्छी होता है। और ये स्टोरी पूरा कृष्ण जी का स्टोरी है। ये स्टोरी कृष्ण जी का समाप्त हुआ है। इसी टाइप का कृष्ण का बहुत सारी स्टोरी होता है, लेकिन सब बनाने के लिए टाइम लगता है। ये जो है जैसे हम लोग का आता है ग्रीष्म वर्षा शरत हेमंत शीत वसंत, जो छह ऋतु हम जैसे इंसान जैसे एंजॉय करते, कृष्ण भगवान भी ऐसे छह ऋतु को एंजॉय किया था। ये ग्रीष्म ऋतु है, वर्षा, ग्रीष्म वर्षा शरत हेमंत शीत वसंत। इस कोल्ड सीजन में मतलब ठंडी का दिन में कैसे आग लेते हैं सारी बैठ की, इधर कृष्ण और भगवान ने कैसे मतलब एक चादर को बिछाया, बिछा के दोनों कृष्ण राधा ने पैलेस में है, और इधर कैसे होली खेल रही है पूरे का पूरे ये सब है। और ये जो कार्तिक महीना आता है कृष्ण वर्षा शरत हेमंत ऋतु में जो हमारा जो सब ओल्ड बूढ़ा बूढ़ी ने जो सब नाव भसाते हैं नदी में, कुछ धर्म करते हैं, इसी टाइम ये सब नाव बहाते हैं गोपी लोग। इधर बारिश का कैसे सब हो रहा है, और उधर भी सब कृष्ण जी का स्टोरी है। यहाँ पर पूरा जम वृंदावन का रास बना हुआ है, कोई वृंदावन का रास बना हुआ है, कोई कुछ होली कृष्ण जी का कलर लगाता है, कोई मतलब म्यूजिक करते हैं, इसी तरह का ये पूरा है, ये पेंटिंग है। ये अनंत शयन है, विष्णु और लक्ष्मी क्षीराद्री में है, इसको बोलते हैं अनंत शयन। जो भी स्टोरी है पहले अनंत शयन आते हैं, यहाँ इसका बात है ऋष्यशृंग है। इसका बात ऋष्यशृंग ने यज्ञ के ऋष्यशृंग और दशरथ ने भेंट हुआ है, और ऋष्यशृंग ने यज्ञ कर रहे हैं उधर। ऋष्यशृंग यज्ञ का जो चौड़ू है वो दशरथ को दिया है, क्योंकि चौड़ू देने से तीनों रानी मतलब गर्भवती होंगे, फिर इसका उनका बच्चा बच्ची होंगे। फिर इसका बात तीनों रानी को चौड़ू ले कर दशरथ ने दे रही हैं, उनका बच्चा बच्ची हुआ है। उसका बात जो कुलगुरु उनका वशिष्ठ इनको मतलब शिक्षा दे रही हैं, धनुर्विद्या और इनको शिक्षा दे रही है, उधर वशिष्ठ ले के जा रही है। वो राम भगवान जब मतलब वशिष्ठ ले के जा रही है, उसी टाइम ने वो पिताजी का पास शरण मतलब आशीर्वाद ले रही है। फिर उसका बात गुरुजी उनको ले के राम दशरथ जी को भी बोला है। फिर इसका बात है राम भगवान ने जब ताड़का वध करने जा रहे थे, उसी टाइम अहल्या उधार किए उधर, उसका बात ताड़का को मारा उधर। उसका बात राम जी ने शिवधनु तोड़ा था। फिर इधर क्या किया ना, शिव जी मतलब सीता देवी का साथ राम जी का शादी हुआ। इधर परशुराम को साथ फाइट हुआ था, परशुराम मतलब जो परशुराम भी डिफीटेड हुआ था मतलब परास्त हुआ था। फिर इसका बात इधर क्या है ना, राम भगवान ने फिर वापस आके इनको पिताजी का साथ मिले हैं। फिर इधर वनवास जा रहे हैं, इधर क्या है ना, और जो नौका पारी होते हैं, नौका पारी करके नाविक ने इनका पाँव भगवान जी का पाँव धो देते हैं। इधर राम भगवान ने मारीच को मारने के लिए जाएंगे, सीता देवी ने बोले कि मेरे को मारीच हिरण चाहिए, इसलिए सीता देवी और राम भगवान कथा कथन हो रही है। इधर क्या है ना, रावण माया रावण से वो मारीच को जब राम भगवान ने मारने गया और लक्ष्मण भी चला गया पीछे, उसी टाइम सीता देवी को माया रावण ने ले लिया।
इधर खींच के ले रही है, पुष्कर को विमान में बैठा के ले रहा है रावण ने सीता देवी को। उसी टाइम पखे जटाई को भी मार दिया था, जटाई फाइट किया था सीता देवी के लिए। और इधर सुग्रीव का साथ है, मतलब दोस्ती हुआ था राम भगवान का। और राम मतलब राम भगवान विश्वास दिलाने के लिए सुग्रीव राजा को, और इधर एक बाण में एक धनुष का तीर में वो सात पाम का जो पेड़ है वो तोड़ा था इनको विश्वास दिलाने के लिए। फिर इसका बाद हनुमान जी को बोला था इन्होंने सीता ठाप करने के लिए इधर हनुमान जी जा रही है समुद्र में। उसी टाइम सिंह का इनको रास्ता रोक रहे थे, सिंह का साथ लड़ाई किया था, सिंह का को हनुमान जी ने मारा था। इसके बाद अशोक वाटिका में भगवान हनुमान जी अशोक वाटिका में सीता देवी का साथ भेंट हुआ था। फिर इसके बाद जो अशोक वाटिका आके फिर तोड़मोड़ कर दिया, और हनुमान जी ने उनको गुस्सा आया था, भगवान रावण ने अक्षय कुमार को भेजा था तुम जाओ इसको बांध के ले आओ। जब बांध के ले आया इसको, फिर पूछा कि तुम ऐसा क्यों किया, फिर इसको तुम कैसे मरेगा। फिर इनको दिमाग में ऐसे आया कि रावण जी का दिमाग में, फिर इनको मारने के लिए उनका पूछ में कपड़ा बांध के आग लगा दिया था। इसका बाद हनुमान जी ने लंका जला दिया था। उधर सेतुबंध सब बानर सेना ने सेतुबंध कर रही हैं। उधर जो कुंभकर्ण को वध किया राम भगवान ने, राम भगवान के रावण को वध किया है। और ये भगवान जी का 10 अवतार भी, 4 युग में जो भगवान जी ने 10 अवतार लिया था, ये 4 युग में जो 10 अवतार ये है, ये मत्स्य कश्य वराह नरसिम्हा वामन परशुराम राम बलराम ये बुद्ध और कल्कि है बीच। और इधर जो एक टॉपिक है लक्ष्मण शक्तिवेद हुआ था, लक्ष्मण शक्तिवेद हुआ था उसी टाइम राम भगवान में बहुत दुख में थे। वो हनुमान जी ने गंधवर्धन लाने के लिए गया था, गंधवर्धन में विशल्यकरण पेड़ वृक्ष था, वो विशल्यकरण लेके लक्ष्मण जी को दिया था, लक्ष्मण जी में जीवित हुआ था। और इसके बाद अभिषेक हुआ था जब जंगल से आया वापस आए थे, और फिर इनका एक नया अभिषेक करके इनको राज्य कार्य समर्पित किया थे भरत ने। और उसी टाइम राम जी का साथ भरत राम लक्ष्मण भरत शत्रुघ्न हनुमान जाम्बवान और गुड़गुरु वैशिष्ट सब थे उनका साथ। ये है रामायण का स्टोरी है, और रामायण का स्टोरी पूरा डिटेल्स में ख़त्म हुआ है। फिर और कुछ पेंटिंग ऐसे है दूसरे का, मैं भी उसको भी स्टोरी दिखाता हूँ। ये गणेश जी का स्टोरी है, और गणेश जी का स्टोरी यहीं से शुरू हुआ है। एक दिन क्या हुआ ना, शिव जी ने पार्वती को बोला कि मैं आपको कुछ महामंत्र सुनाऊंगा, वो महामंत्र कोई भी नहीं सुनना चाहिए, हम दोनों अकेले जगह में मैं आपको सुनाऊंगा। उसी टाइम क्या हुआ ना, शिव पार्वती को बोलने का टाइम एक पक्षी ने मरा पड़ा हुआ था वो भी सब सुन लिया था। और पक्षी जब शिव जी ने महामंत्र पार्वती को बोला, वो सुन सुन की मरा हुआ पक्षी वो भी जीवित हो गया था। फिर पार्वती शिव जी को पता चला कि पार्वती ने नींद आ गया, वो सुख पक्षी ने सब सुन लिया, वो पक्षी का नाम था सुख पक्षी। फिर शिव जी ने क्रोधित होकर पक्षी को जब मारने गया है, एक ऋषि पत्नी का मुंह में घुस गया, ऋषि पत्नी का मुंह में जब घुस गया शिवजी बहुत मतलब क्रोधी भगवान है, और क्रोधित होकर बोले कि मैं ऋषि पत्नी को भी मार दूंगा। जब इनको मारने से क्या होगा ना, चिड़िया को मारेंगे, पक्षी को मारेंगे, इसका बाद उसको ऋषि पत्नी को मारेंगे। ऋषि पत्नी का पेट में वो गर्भवती था, उसका बच्चे को भी मारेंगे, वो 3 पाप करेंगे। इसीलिए पार्वती ने इनको मना किया, आप ऐसे मत करो। फिर इसका बाद शिव जी ने क्रोधित होके पार्वती को बोला कि तुम चले जाओ, इनको छोड़ दिया।
इन्होंने फिर मतलब नारद के साथ भेंट हुआ, नारद ने का साथ भेंट होने के बाद नंदी और भृंगी का बोल रहे कि आप मत जाओ माँ, ऐसे ही करके रोकते हैं इधर। फिर इधर भृंगी भी रोक रही है, भृंगी को रिक्वेस्ट किया माता जी को मत छोड़ो। फिर इधर जाके एक नदी के किनारे तपस्या किया, तपस्या करके जो टर्मरिक पाउडर से किससे बच्चा पैदा होगा वो विष्णु भगवान को प्रार्थना किया। प्रार्थना करने के बाद गणेश जी वो टर्मरिक पाउडर को, विष्णु भगवान ने वो टर्मरिक पाउडर को जीवदान दिया था। इसके बाद गणेश जी ने मतलब जन्म लिया था। फिर इसके बाद गणेश जी बच्चे जब थे उसी टाइम शिव जी ने, पार्वती ने उनको बहुत पावरफुल ब्लेसिंग किया था। उस समय इनको जो गुम्फा जो पार्वती ने जो इस जगह में तपस्या करेंगे वो गुम्फा थे, वो गुम्फा का किनारे गणेश जी को मतलब तदारक करने के लिए बोला था, कोई भी आएगा तो अंदर मतलब छोड़ना नहीं है। और फिर पार्वती ने जाके गुम्फा का अंदर तपस्या किया। वो ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय जो बोलने लगे शिव जी का सुनाई दिया। शिव जी ने आए कि फिर धुन धुन के आया, उस क्या है ना गुस्से में तांडव करने लगे। तांडव करने के बाद फिर वसु माता ने बोले थे इनको, इन्होंने आके फिर क्या किया ना मतलब वही गुम्फे का पास आए थे, वो गणेश जी को बोला कि आप रास्ता छोड़ो मैं अंदर जाना है, इन्होंने नहीं छोड़ा था। फिर इसके बाद गणेश जी ने परास्त हुआ था, परास्त मतलब युद्ध किए थे, युद्ध करने से बाद परास्त हुआ था। फिर नंदी और भृंगी को बोला था, नंदी भृंगी जाके नंदी भृंगी भी को बोला था। फिर इसके बाद पार्वती नारद ने पार्वती को बोला था ऐसे ऐसे आए थे इनके पिताजी, ऐसे ऐसे हुआ, इनको मालूम नहीं था। फिर इधर आके गुम्फे के पास नंदी भृंगी में लड़ाई किए थे, लड़ाई में वो भी हार गए थे। फिर शिव जी को बोलने के बाद फिर भृंगी भी गया था। फिर इसके बाद इधर आके गणेश जी के पास सब हार गया। फिर इंद्र राजा वज्र प्रहार किए थे गणेश जी का ऊपर, वो भी हार गए थे। हारने के बाद वो भी शिव जी को बोला कि मैं भी हार गया प्रभु, इसको कैसे क्या करना पड़ेगा। फिर शिव जी ने विष्णु का पास किया था कि विष्णु का पास गया, प्रभु क्या करना है मैं हार गया, इसे क्या क्या करना होगा। फिर विष्णु भगवान ने गणेश जी के साथ भेंट हुआ है, फिर शिव जी को मदद किए थे विष्णु भगवान। उसके बाद शिव जी ने गणेश जी का गला काट दिए थे। वो नंदी भृंगी खुशी में इधर नाच रही हैं। फिर इधर इसके बाद गणेश सखी लोग सब जाके पार्वती को बोल दिए कि और शिव जी ने क्रोधित हो कि इनको आपका गणेश जी को गला काट दिया। फिर पार्वती ने बहुत क्रोधित होकर रोने लगे, उन्होंने और जब क्रोधित हो गया फिर इसके बाद विष्णु भगवान ने इनको समझाए थे हम इसको जीवित करेंगे। और तीनों भगवान ने इनको कुछ करने के लिए उसको बचाने के लिए मतलब कोशिश कर इधर करते हैं। फिर इसके बाद भगवान शिव जी ने नंदी और भृंगी को बोला, तुम कुछ भी हो कि कोई भी एनिमल और कोई भी इंसान किसी का भी सिर ला के हमें दो और हमें उसको बॉडी में जॉइंट करेंगे, जॉइंट करने का बात वो फिर जीवित होगा। फिर इन्होंने कोई भी किसी कोई कुछ नहीं मिला था, फिर हाथी का सिर मिला था, हाथी का सिर ला के शिव भगवान को दिया था। शिव भगवान ने गणेश जी का सिर में जोड़ा था, जोड़ने का बात है वो गणेश हुआ। फिर ये पूरा शिव परिवार है और इसी समय सारी देवादेवी इनको ब्लेसिंग किए थे और नंदी भृंगी सब उसका परिवार है। ये पूरा दशावतार है, दशावतार सारी के सारी स्टोरी में रुक सकता है।
इमश्च कश्च बराह नरसिंह बामन परशुराम राम बलराम बुद्ध और कल्कि। बीच चार तरफ पूरा गणेश जी का पोज है, बीच में गणेश जी है उस टाइम। उसका बाद गणेश जी का हाथी का सेन का रूप से वो पूजा होने लगे। ये पूरा गणेश जी का फाइनल स्टोरी है। ये जगन्नाथ जी का 24 भेष हैं। जगन्नाथ जी सालों में 24 तरह का भेष होता है। 24 तरह का भेष, एक एक महीना में 3-4 भेष होता है। डेली भेष होता है बड़सिंगार भेष, ये श्राद्ध भेष होता है, ये वाला भेष रोज होता है, इसका 7 और एक एक होता जाता है। फिर ये होता है सोने का भेष है, ये पद्म भेष है, ये होता है गज उदाहरण भेष, ये रघुनाथ भेष, और ये हाथी भेष है, ऐसे वो बांक चूड़िया भेष है, काले दलन भेष है, उसी टाइप का ऐसे डिफरेंट भेष पूरा है। नागार्जुन भेष है, और उधर अलग अलग तरह का भेष पूरा है, और ये 24 तरह का भेष है। उसको जब ये जो स्टोरी है जगन्नाथ जी का, पूरा 24 भेष का साथ 10 अवतार है, क्योंकि ये विष्णु जी है, विष्णु जी का अवतार भी बना हुआ है। ये चार तरफ, इस तरफ 5 है, इस तरफ 5 है। ये मत्स्य कश्य बराह नरसिम्हा बामन परशुराम राम बलराम बुद्ध और कल्कि। ये पूरा इस तरफ 5 है, इस तरफ 5 है, इस तरफ 12 भेष है, उस तरफ 12 भेष है। और ये रथ यात्रा पूरा है, कार फेस्टिवल, ये जगन्नाथ जी का पूरा टेम्पल है। और इधर उस तरफ भी आश्रम है पूरा। और ये जगन्नाथ जी का कार है, ये बलभद्र है। जगन्नाथ जी होते विष्णु, बलभद्र होते शिवा, सुभद्रा होते ब्रह्मा। ये ब्रह्मा विष्णु महेश्वर, ये तीन ही रथ में भगवान जगन्नाथ बलभद्र सुभद्रा और गुंडीचा घर के लिए प्रस्थान कर रही हैं। उसी टाइम हमारा पुरी का जो गजपति महाराज, इधर दिव्य सिंह देव इधर आ रहे हैं, भगवान जी का रथ में छेरा प्रहरा करेंगे ये जो है। और ये हाथी आ रही हैं रथ खींचने के लिए, और सब बहुत सारी जो पुलिस भी है इसमें, पुलिस भी है, और ये सब जो तब मतलब जो सेज लोग है ओके मतलब कीर्तन करते हैं, जो पखज वगैरह पकड़ के ये हरे कृष्ण हरे राम ऐसे सब लिख रही हैं, और ये सब रथ खींचने के लिए सब रेडी हो रही हैं। और इधर वो धूप का टाइम, उस टाइम बहुत धूप होता है ना, गर्मी भी तेज होता है, उसी टाइम ये धूप के लिए छतरी पकड़ के खड़े हैं, ऐसे है पूरा स्टोरी। और ये उस टाइम जो साइट में जो सब दीवार घर है बिल्डिंग का ऊपर आदमी सब देख रही हैं, ये सब बादल वगैरह सब बना रही है, यहाँ पर भी लोग देख रहे हैं। ये पूरा जगन्नाथ जी का पेंटिंग है। ये जगन्नाथ जी का 12 भेष है। 12 भेष में ये सब अलग अलग तरह का भेष है, श्राद्ध भेष है, सोने का भेष है, ये बांको चूड़िया भेष है, सोने का भेष है, और ये नागार्जुन भेष है, पद्म भेष है, और काले दलन भेष है, और काले दलन भेष है उधर है, इसे डिफरेंट भेष है सब। उसी टाइप बीच में पूरा हमारा रघुनाथ भेष, ये राम भगवान का भेष है, और ये जगन्नाथ जी राम है, ये लक्ष्मण है, और ये सीता है, इसे ये इस तरफ जाम्बवान है, और ये विभीषण है, और ये राम लक्ष्मण और शत्रुघ्न है। ये पूरा 12 भेष अभी मैंने बताया था वो दूसरी पेंटिंग में, ये मेन 12-2 भेष ऐसे बना हुआ है। ये रामायण का स्टोरी हनुमान जी का अंदर बना हुआ है। इसका मतलब हनुमान जी ने बहुत राम भगवान को बहुत प्यार करते थे। इनका शरीर में राम है, हर जगह में इन्हें राम ही राम दिखाई देता है, इसीलिए
हम इनका शरीर में पूरा राम भगवान का स्टोरी बना हुआ है, और ये जो स्टोरी है ये अलग अलग टॉपिक भी है इसमें। ये पूरा बानर सेना है इधर, इधर पूरा राम पटाभिषेक है। यहाँ पर जो अभिषेक का टाइम जो यज्ञ हो रहा था इधर हो रही है, और अशोक वाटिका में जो सीता देवी को रोके थे उसी टाइम भगवान ने, भगवान हनुमान ने किसे लंका जला दिया था इधर है। और ये जो हनुमान जी ने किसे जब लंका के जाने का टाइम सीता को जो मारे थे, ये पूरा मतलब ये इसका सीन है। इससे पूरा ये रामायण का ऊपर ये मतलब मेन टॉपिक हनुमान जी का बॉडी में बना हुआ है। ये पूरा रामायण का स्टोरी है, और दो साइड में दो सखियां है। ये छोटा सा रामायण स्टोरी है। ये ब्रह्म ये यज्ञ नारायण है, ये तसर कपड़े के ऊपर बना हुआ है, और इसमें जो पेंटिंग है बहुत डिटेलिंग से बना हुआ है, मेरे को बहुत टाइम लगा है। और ये यज्ञ नारायण किस लिए बोलते हैं, ब्रह्मदेव ने जब यज्ञ किए थे उसी टाइम, और मतलब यज्ञ किए थे उसी टाइम जगन्नाथ बलभद्र सुभद्रा वो मतलब आग से निकले थे, इसलिए इनको इसको यज्ञ नारायण बोलते हैं। और ये जो पेंटिंग है ये जगन्नाथ जी का पहला रूप है, इसीलिए इसको यज्ञ नारायण ही बोलते हैं। और उधर है ब्रह्मदेव है, और इधर उधर शिव जी का है। और ये जो यज्ञ नारायण है ये जगन्नाथ बलभद्र बलभद्र सुभद्रा है। देखिए बलभद्र शिव जी है इसीलिए इनका मथे का ऊपर सांप है, और जगन्नाथ जी विष्णु है, इनका सुदर्शन है चक्र है, और वो सुभद्रा माता है, और दो साइड में दो परियां हैं। ये एक एक डिजाइन देखिए बहुत डिटेलिंग से बना हुआ है। ये गिरी गोवर्धन टॉपिक है, जो कृष्ण जी का गांव का लोग वो इंद्र को पूजा करते थे, उसी टाइम कृष्ण भगवान ने बोले कि आप इंद्र को क्यों पूजा करते, हम धरित्री माता को पूजा करेंगे, क्योंकि वो हमें खाने के लिए मतलब फूल फल सब कुछ देते हैं, और हमारा गाय भी जाके खेती में मतलब सब खाते पीते सब कुछ करते हैं, इसीलिए हम धरित्री माता को पूजा करेंगे। ये सब जब धरित्री माता को पूजा करने लगे हैं, इंद्र राजा ने गुस्से में ज़्यादा बारिश करने लगे, उसी टाइम क्या किए ने कृष्ण भगवान ने जो गोवर्धन पर्वत हो, जो गाय का गोबर में जो गोबर रख रख के जो पर्वत हुए थे उसको वो छोटा अंगुल में उसको उठा कर पकड़े थे। वो बारिश को कैसे विलेज गांव का लोग मतलब बारिश के लिए जो भीग जाते थे वो कैसे रक्षा मिलेगा, इसीलिए पूरा पहाड़ का नीचे वो सब आके रुक गया। इसका नाम है गिरी गोवर्धन। ये कृष्ण जी का गांव का मतलब सीन है, और कृष्ण भगवान ने जैसे गांव में हमारा ये देखिए गोपी लोग कैसे मटका लेके जा रहे हैं मतलब दूध वगैरह, उनका विलेज लोग सब मतलब मटका में से दूध लेके जा रहे हैं दूसरे बेचने के लिए, और इधर बकरी है, गांव का सीनरी पूरा है। और उसी टाइम गांव के लोग को कैसे कृष्ण भगवान ने बंसी बजा के उनको कैरी करते हैं कार्ट में, उस टाइम सब कार्ट का ऊपर मतलब वो जो सगड़ी है सगड़ी का ऊपर कैसे लोटा में मक्खन वगैरह सब पकड़ के बैठे हैं। ये कृष्ण जी का गांव का पूरा सीन है। ये राम अभिषेक है, अभिषेक जब भगवान राम जी का अभिषेक हुआ था
उसी टाइम पूरा उनका जो अयोध्या का लोग पूरा खड़े थे, वो देख रहे थे राम जी का अभिषेक, क्योंकि बहुत दिन का बाद राम भगवान 14 साल के लिए जंगल गया था ना, इसीलिए इनको जब अभिषेक हो रही है सब लोग देख रहे हैं। ये पूरा है, जाम्बवान है, विभीषण है, हनुमान जी है और वशिष्ठ है, राम लक्ष्मण भरत शत्रुघ्न पूरे के पूरे है इसी में। इनमें हनुमान जी है, उधर दोनों बानर जी भी है, इधर और इधर भी है, और ये अहला उद्धार हुआ है, ताड़का को वध किया है, और इधर भगवान जी ने सीता माता को शादी किए थे, और इधर सीता माता का साथ दशरथ जी का भेंट हुआ है, राम भगवान वनवास आए हैं, इधर मतलब जो रावण ने रावण का साथ भिक्षा मांग के सीता देवी को लेके हरण करके ले रही है माया रावण, और इधर लड़ाई हो रहा है बाली सुग्रीव का, राम जी ने इनको तीर मारा था उसी टाइम बाली ने मतलब वध हुआ था, और उधर उधर अशोक वाटिका है ये पेंटिंग में, और ये पूरे का पूरा मेन टॉपिक इनमें बना हुआ है। ये भी टसर कपड़े के ऊपर है, इसका कलर जो है 2-3 कलर में बना हुआ है। ये गणेश जी का अंदर पूरा शिव जी का स्टोरी है, क्योंकि गणेश जी इनको पिता माता को मतलब बहुत प्यार करते थे, इसलिए शिव जी का स्टोरी गणेश जी का अंदर शिव जी का स्टोरी बना हुआ है। ये स्टोरी जैसे इधर पूरा शिवी और पार्वती कथा कथन हो रही है, फिर इसके बाद छोड़ दिया था, इधर गणेश पैदा हुआ है, और उधर नंदी और भूंगी का साथ लड़ाई किया हुआ है, पूरा इधर पार्वती ने तपस्या किया है, फिर इधर विष्णु का साथ मिलन हुआ है, इसके बाद गणेश का साथ भी फाइट किए थे। ये पूरा गणेश जी का स्टोरी, ये शिव जी का स्टोरी बना हुआ है गणेश जी का अंदर, और यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट पूजेस है गणेश भगवान का। ये कृष्ण भगवान का स्टोरी है, जैसे हम सब लोग मतलब 6 ऋतु को एंजॉय करते हैं, ये 6 ऋतु का कहानी है, मतलब ग्रीष्म वर्षा शरत हेमंत शीत बसंत ये, और इसी टाइप का हमारा ये ग्रीष्म ऋतु है, ये बारिश का मौसम है, ये कोल्ड सीजन है, ये उसमें जो गर्मी का टाइम जो होली खेल रही खोलते हैं, ये कार्तिक महीना में जो नाव बहाते हैं, इधर नाव बहाते हैं, ये सब उसी टाइप का है। ये देखिए कृष्ण भगवान को सेवा इधर किसे मतलब कपड़ा ढंग के बैठते हैं, इधर कुछ लोग आग ले रही हैं, इधर नाव आते हैं, ये पूरा भगवान जी भी वही सब एंजॉय किए थे, इसका ऊपर हमने बनाया। और ये जब बारिश होता है काव के मतलब गाय कैसे भागते हैं ऐसे ही, बारिश में इनका गांव का लोग कैसे कपड़ा ढंग के जाते हैं, ये छतरी पकड़े हैं ऐसे ही है स्टोरी। ये अनंत शयन है, विष्णु और लक्ष्मी है, इधर देवकी वसुदेव का शादी हो रहा है, और इधर कंस ने ले के जा रहे हैं, इधर इनको सुनने आवाज़ सुनाई दिया है, इधर नारद का साथ भेंट हुआ है, इन दोनों को जेल में डालने के लिए लेके जा रहे हैं, फिर इधर खींच के लेके इनको जेल में डाल दिया। फिर इधर क्या हुआ ना, ये द्वारपाल उधर जेल में डालने के बाद एक द्वारपाल रखे हैं कंस, इधर क्या क्या ना विष्णु का साथ भेंट हुआ है, इधर जब बच्चे ने पैदा और जब बच्चे पैदे होते थे वो द्वारपाल ने कंस को बोल देते थे,
बोल देते हैं। उसी टाइम क्या हुआ ना, कृष्ण भगवान ने सप्तम गर्भ का संतान वो कंस ने मार दिया था, फिर ये अष्टम गर्भ थे वो उसको लेके वसुदेव ने लेके जा रही हैं। इधर लेके जाने का टाइम सब सो गए थे रात में। इधर इसका बात उग्रसेन, उनका जो उग्रसेन ने भेंट हुआ है, उग्रसेन को जब देखा वो रास्ता रोका भगवान, उन रास्ता रोकने का टाइम वो जब देखा भगवान जी उसके ऊपर है, शंकर चक्र गदा पद्म है, और फिर इनको छोड़ दिया है भगवान को रोका रोकने के लिए, इनका हिम्मत नहीं हुआ। फिर इधर वसुदेव ने जमुना पारी हो रहा है, इधर बच्चे को अदल बदल किए हैं, और कंस ने जो वसुदेव ने जो बिजलवती कन्या को लेके आ रहे थे वो फिर ला के जेल में अंदर रख दिया था। कंस ने उसको खींच के ला के ले गए, फिर इधर पिटाई किया, पिटाई करने के बाद तो उसके हाथ से निकल गए थे। उधर नामकरण हो रही है, और इधर कृष्ण और बलराम झूला में झूला रही हैं। और उधर फिर क्या हुआ ना, कृष्ण भगवान को पकड़ने के लिए जब इनको माता को मांगा कि मैं कृष्ण भगवान का पकड़ना चाहते हूँ, मेरे को बहुत अच्छा लगता है, फिर इनको जब दे दिए वो लेके कृष्ण भगवान को भागे, फिर एक जंग लेके उनका पॉइजन मिल के देते थे। फिर कृष्ण भगवान ने उसी टाइम वो पुतना को मारा था, फिर उसका फिर काऊ का रूप पकड़ के आया था, फिर कृष्ण भगवान ने इसको भी मारा था। फिर इसके बाद वो केसी भी मतलब एक चटाई का ऊपर कृष्ण भगवान में सूर्य थे, उसको भी लेके भाग गए थे। ये शकटासुर है, शकटासुर को भी मारा था। और इधर राधा कृष्ण का रास है, इधर माखन उनका बना रही है उनका माता जी, उधर माखन चोरी हो रहा है, और वो कृष्ण जी का माखन चोरी होने का बाद तो एक गोपी ने शिकायत करते हैं, ऐसे ऐसे करते हैं वो माखन चोरी करते हैं। फिर उसका बाद कृष्ण भगवान ने उधर फिर भी बोलने का बात भी माखन चोरी किया है, उधर उनका माताजी ने पकड़ के डंडा पकड़ के उनको बोले ऐसे मत करना है। फिर उनको जब बांध दिया है, बांध देने का बाद वो जामाला अर्जुन उधर जो अभिशाप मिला था उनको फिर अभिशाप से मुक्त हुआ थे। वो काले दल न हुआ है, गोष्ठ बावड़ा है गिरी, मतलब यहाँ पर दांडिया नृत्य है, और इसमें शकटासुर है, गिरी गोवर्धन है, बकासुर है, अर्घासुर है, और ये पलम्बासुर है, केसी है, कृष्ण बलराम जुगल है, गोष्ठ बावड़ा है, काले दलन है, रास है, नौका विलास है, और इधर कृष्ण राधा का मानवजन टॉपिक है, इधर कृष्ण राधा का डिफरेंट महारास है, इससे पूरा जाकि इधर षड ऋतु का है, और इधर झूले में झूल रही है कृष्ण भगवान ने, इससे पूर्व फिर गया है, और इधर कृष्ण बलराम अक्रूर ने लेके जा रही है, गोपो छोड़ के मथुरा जा रही है, उसी टाइम रास्ता में लेके जा रही है अक्रूर ने नदी में स्नान करने का टाइम कृष्ण भगवान ने इनको दर्शन दिया है, उधर कुबुजा को उधार किया है, और ये कृष्ण बलराम ने कुबुजा उधार होने का बाद फिर कुबुजा उनका पास मतलब दर्शन प्रणाम कर रही है। फिर उसको बात है, ये धोबी ने धोबी को उधर मारा था, फिर उसके बाद मल्ल लड़ाई हुआ था, कुबलिया हस्ती को मारा था, मल्ल लड़ाई होने के बाद कृष्ण और बलराम और मल्ले का साथ लड़ाई किए थे, इधर कंस का साथ भेंट हुए थे, कंस का साथ वो कंस को भी मारे थे, फिर इसके बाद उग्रसेन राजा हुआ था। ये पूरा कृष्ण बलराम का मथुरा विजय है। जब कृष्ण बलराम ने गोपो छोड़ के मथुरा कृष्ण बलराम ने गोपो छोड़ के मथुरा जा रहे थे, उसी टाइम गोपी लोग सब रोकते हैं, इधर आप मत छोड़ के जाओ प्रभु। फिर उसी टाइम ये पूरा मथुरा विजय का सीन ही पूरा महारास है।
इधर कृष्णा और गोपी लोग सब मिल के एक हाथी बनाया, इधर गोपी लोग सब मिल के एक रथ बनाया, और ये पूरा कृष्णा का होल लाइफ स्टोरी, ये पूरा तिरुपति भगवान का है, पूरा स्टोरी है। ये भी विष्णु भगवान है, और इधर ये स्टोरी जो है पूरा यहीं से शुरू हुआ है। डिफरेंट डिफरेंट स्टोरी है, ये कृष्ण भगवान का स्टोरी है। और जो कृष्ण भगवान ने इसमें कैसे जन्म लिया है, और इधर कैसे कंस ने एक एक इसको बिजलबती कन्या को कैसे खींच के ले रहे हैं, फिर इधर विष्णु को साथ जो वसुदेव का साथ कैसे ने विष्णु ने कैसे दर्शन दिया है, इधर बच्चे को अदल बदल किया है, ये पूरा स्टोरी है। इधर जमुना पारी हो रही है, एक्सचेंज किया बच्चे बच्चे को चेंज किया है, इधर पुतना को मारा है, ये शकटासुर है, ये अर्घासुर है, ये बकासुर है, ये हमारा जो जामला मतलब तृणासुर है, संडासुर है, केसी है, कुबलिया हस्ती है, ऐसे है। ये पूरा दस अवतार है, मत्स्य कश्य ब्राह्मण नरसिंह वामन परशुराम राम बलराम बुद्ध और कल्कि। और यहाँ पर लक्ष्मी और सरस्वती है, ये पूरा तिरुपति बालाजी का पेंटिंग है।